तो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अवर चैनल। आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं एक क्यूब चैलेंज, जिसके अंदर मैं और मेरे दोस्त इस क्यूब को बनाएंगे और जिसने इस क्यूब को कर दिया पहले सॉल्व उसे मिलने वाला है एक इनाम, और जिसने इस क्यूब को करा लास्ट में सॉल्व उसे खानी पड़ेगी ये तीखी हरी मिर्च। तो चलिए बिना किसी देरी के चैलेंज को करते हैं स्टार्ट। तो पहले मैं क्यूब सॉल्व करके दिखाता हूँ। चलिए टाइमर को स्टार्ट करते हैं। तो मैंने देख सकते हो क्यूब सॉल्व कर दिया है। अब आती है मेरे दोस्त की बारी। तो दोस्तों, मेरे दोस्त ने अपना क्यूब सॉल्व कर दिया है और अब आती है मेरी बारी। तो टाइमर होता है शुरू। तू बाय कर ले और बड़ बल्ले आ जाते थोड़े बस सही। तू कर ले क्यूब सॉल्व। तो फाइनली गाइस, मैंने जो अपना क्यूब सॉल्व कर दिया है। अब आती है रिजल्ट्स की बारी। तो देख सकते हो ये है मेरा रिजल्ट। और गाइस, आप लोग देख सकते हैं ये है मेरा रिजल्ट, और इसे देखकर आप लोग समझ ही गए होंगे कि कौन विनर है और कौन लूजर। तो अब मेरे दोस्त बॉय को खानी पड़ेगी एक हरी तीखी मिर्च। मैं खाने वाला हूँ आपके होगा सामने ये हरी मिर्च। तो देखिए, मैं उसे आप इनाम के तौर पे 200 रुपये देता हूँ। जैसा ही आप लोग देख सकते हैं, मेरे जीतने पर मुझे मिल चुके हैं 200 रुपये। तो वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।